11 विज्ञान दी नजर। इस पाठ विच दस्या गया है कि विज्ञान तो सिर्फ मनुखा ने ही लाभ नहीं ले, इस तो पशु पंछियां ने भी लाभ ले ने। जिवें इस कहानी दा कां हर गल नू विज्ञान दी अख नाल वेखदा है। सदी विज्ञान दी सदी सी। इस सदी विच विज्ञान ने महत्वपूर्ण काढ़ा कढ़िया, जिवें टेलीफोन, बिजली, टीवी, कंप्यूटर, ये सब 20वीं सदी दीआं काढ़ां विचों ही हन। हुण असीं 21वीं सदी विच जी रहे हां। 21वीं सदी भी विज्ञान दी ही सदी खवांदी है। विज्ञान ने जिवें मनुख नूं सोची प्रदान कीती है, तिवें पशु पंछी भी इस तों अछूते नहीं रहे। पशु पंछियां ते भी विज्ञान का बहुत असर होया लगता है। प्यारे बच्चे, तुसी प्यासा कां दी कहानी ते सुनी होवेगी, उसी तरह दी ही एक होर कहानी सुनो। एक दिन बहुत गर्मी सी, एक कां नूं बहुत प्यास लगी। कां पानी दी भाल विच इधर उधर उड़िया, उन्हूं कितों भी पानी ना लब्बा। वो अपने आप विच कहन लगा, इंज तां प्यास नाल मेरी जान निकल जाएगी। उड़दा उड़दा वो एक बाग विच पुजा। बाग विच उन्हें पानी दा एक घड़ा देखिया। घड़े विच पानी बहुत ही थोड़ा सी, कां दी चुंझ पानी तक नहीं सी पहुंच सकदी। वो सोचन लगा कि पानी किवें पीता जावे। एक चिड़ी उन्हूं वेख रही सी, वो कां दे कोल आके कहन लगी, कावां कावां, घड़े विच पानी तां बहुत थोड़ा है, इंज कर अपने बाबे वाला टांग अपना ते कंकर पत्थर पानी विच छुटने शुरू कर। पानी ऊपर आ जावेगा, तू पानी पी के अपनी प्यास बुझा के उड़दा बन। कां थोड़ी देर सोच के बोलिया, चिड़िए, मैं अपने बाबे वर्गा मूर्ख नहीं कि सवेर तो शाम तक कंकर पत्थर कड़े च सुटदा रहा। तेनू पता होना चाहिदा है, हुण विज्ञान दा युग है, मैं हर चीज नू विज्ञान दी अख नाल वेखदा। फिर तू की करेगा? तू देखती जा मैं की करदा। कां थोड़िया, उन्हें सनुकड़े दा एक नाड़ जिहा लप लेंदा, एक नलकी जी हुंदी है। उन्हें नाड़ दा एक पासा कड़े विच रखिया ते दूजा पासा अपनी चुंझ विच। वो कट कट करके पानी पीन लगा। चिड़ी उस वल वेख के हैरान होई जा रही सी। वो बोली, वाह कावा, तू ता कमाल ही कर दिता, तेरे दिमाग विच ए स्कीम किवे आई? तैनू मैं दस्या ना कि मैं हर चीज नू विज्ञान दी अख नाल वेखदा। अज विज्ञान दा युग है, विज्ञान ओ चीज है जिसने साडे औखे कमां नू सौखे बना दिता है। काने विज्ञान दी सिफत कर दिया क्या? वाह कावा, ये विज्ञान ता बड़े कम दी चीज है। मैं अज सारे पंछियां नू दसांगी कि सब चीजां नू विज्ञान दी अख नाल वेखो ते अपने काम सौखे करो।